दोस्तों एक्सेसिबिलिटी सेटिंग ये एक ऐसा सेटिंग है जो सभी मोबाइल फोन में आता है। लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं इस एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर एक ऐसा खुफिया फीचर है जिससे दोस्तों आप अपने मोबाइल स्पीकर की जो आवाज है उसे 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं, 500 गुना तक तेज कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए आपके फोन के स्पीकर से आवाज आना कम हो गया है या फिर बंद हो गया है, सुनाई भी नहीं दे रहा है कि आवाज मीन्स क्या बोल रहा है ना। तो ऐसे में दोस्तों आप इस एक्सेसिबिलिटी सेटिंग से अपने फोन की स्पीकर की आवाज को जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं। इतनी कमाल की फीचर दोस्तों इस एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर दिया है जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। ठीक है, चाहे आपके पास कोई भी मोबाइल हो, अगर आवाज आना बंद हो गया है या फिर एकदम ना के बराबर आवाज आ रहा है तो आप उसे सिर्फ 2 मिनट के अंदर ठीक कर सकते हैं। ठीक है, आपको नया स्पीकर डलवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आखिर क्या फीचर है, कैसे आप ये सब करेंगे, जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने फोन की स्पीकर को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं, यानी कि नया जैसा बना सकते हैं ताकि एकदम तेज आवाज आना शुरू हो जाए। ठीक है, जो खराब हो गया है जिससे आवाज ही आना बंद हो गया वो कैसे ठीक करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, डायरेक्टली एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर जाकर उस फीचर को ऑन नहीं करना है। सबसे पहले दोस्तों जैसे जैसे मैं बताऊंगा वैसे वैसे सेम टू सेम आपको अपने मोबाइल में फॉलो करना है। ठीक है, तो सबसे पहले कोई भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना। यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च कर लेना है फिक्स माई स्पीकर, ये लिख करके आपको सर्च करना है। पहला वेबसाइट आएगा तो इसे आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपने मोबाइल का जो वॉल्यूम है इसे सबसे पहले पूरा फुल कर देना है, यानी कि 100% तक यहाँ पर फुल कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो बटन दिया हुआ है ना, इस बटन पर एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा साउंड आएगा जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर में जो भी पानी कचरा वगैरह गया रहेगा ना वो सब दोस्तों तुरंत के तुरंत बाहर आ जाएगा, समझ रहे हो। तो ये सबसे पहला काम करना है जिससे आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा, कोई भी मतलब उसके अंदर कचरा वगैरह नहीं रहेगा, पानी वगैरह नहीं रहेगा, समझ गए। तो ये पहला काम आपको करना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको दूसरा काम क्या करना है, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर जाकर उस हिडन फीचर को ऑन करना है। ठीक है, उस फीचर को ऑन करने के बाद तीसरे नंबर पर भी दोस्तों आपको एक हिडन सेटिंग करना है। ठीक है, जिससे आपके मोबाइल का जो आवाज़ है वो 500 गुना तेज होगा, तो उसे भी आपको देख करके जाना है। तो सबसे पहले मैं आपको सेटिंग के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपने मोबाइल के अंदर सेटिंग को ओपन कर लेंगे। ठीक है, सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पर दिया हुआ है एडिशनल सेटिंग। अब कई फ़ोन में एडिशनल सेटिंग नहीं होता है, यहाँ पर एडवांस सेटिंग या फिर सिस्टम सेटिंग देखने को मिल जाता है, या फिर कई फ़ोन में सामने की तरफ ही एक्सेसिबिलिटी सेटिंग मिल जाता है। ठीक है, तो हमारे फ़ोन के अंदर एडिशनल सेटिंग में दिया है, आपको सर्च कर लेना है आपके मोबाइल में एक्सेसिबिलिटी सेटिंग कहाँ पर है। ठीक है, उसके बाद आपको उसी सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर इसे ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हम एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर आ गए हैं। अब यहाँ पर दोस्तों अलग अलग फोल्डर दिया होता है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो हियरिंग वाला ऑप्शन दिया है ना, इस पे डायरेक्टली आपको क्लिक कर देना है। अब सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाता है मोनो ऑडियो, और ये बाय डिफ़ॉल्ट सभी मोबाइल के अंदर आपको बंद मिलेगा। तो इससे आपको बंद करके नहीं रखना है दोस्तों, इसे आपको यहाँ से ऑन कर देना है, जिससे आपके मोबाइल का जो स्पीकर है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाता है और काफ़ी अच्छा साउंड देता है, समझ रहे हो, क्लियर एंड बोल सकते हो ना, काफ़ी तेज़ साउंड देता है। तो इसे आपको बंद करके नहीं रखना है, समझ गए। तो ये सेटिंग आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों 2 काम हमने कर लिया है। अब तीसरे नंबर का लास्ट काम आपको करना है जिससे आपके मोबाइल के स्पीकर से 500 गुना तेज आवाज़ आना शुरू हो जाएगा, देख करके हर कोई चौंक जाएगा। ठीक है, एकदम डीजे जैसा आपका मोबाइल बजेगा। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल में दोस्तों ये एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करेंगे। अब इसे कैसे डाउनलोड करेंगे वो मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप मत करना। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको करना क्या है। तो चलिए हम यहाँ पर इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करोगे तो ये पूरा स्क्रीन पर ओपन नहीं होता, यहाँ पर छोटे से में ये जो है ओपन हो जाता है। ठीक है, ओपन होने के बाद यहाँ पर सेटिंग दिया है, सेटिंग के अंदर आपको जो है सबसे पहले चले आना है। ठीक है, इन दोनों पर आपको जो है यहाँ पर टिक मार्क कर देना है, अगर टिक मार्क नहीं है तो, अगर टिक मार्क है तो रहने देना। उसके बाद यहाँ पर मैक्सिमम अलाउड बूस्ट दिया है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये 60% पर सेट होगा। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आप इससे ऊपर भी जा सकते हैं, लेकिन मैं आपको यही बोलूँगा
बोलूँगा कि इसे अभी 60% पर ही रखना है। अगर 60% तक आपके फ़ोन में सही से आवाज़ नहीं आता है तभी दोस्तों आपको बढ़ाना है, समझ रहे हो, नहीं तो आपको इसे अभी 60% तक ही चलाना है। तो हमारे में 60% सेट है तो इसे अभी हम इसी पर रहने देते हैं। अगर आप में मतलब कि और ज़्यादा का ज़रूरत पड़ता है तो आप 100% तक जा सकते हैं। अब इतना काम करने के बाद अब बैक आएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपका ये वॉल्यूम दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ से वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये तो नॉर्मल हो गया। लेकिन दोस्तों नीचे दिया हुआ है बूस्ट। अब ये जो बूस्ट है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बूस्ट क्या होता है, यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए मैंने 10% बूस्ट कर दिया, अब हमारे मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर है ना भाई, ये 10 गुना जो है तेज हो जाएगा, समझ रहे हो, 10 गुना तेज आवाज़ देने लगेगा। अगर मान लीजिए आपके मोबाइल में 10% पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है तो आप इसे क्या करेंगे, 20% कर देंगे इस प्रकार से। और इसी प्रकार से दोस्तों 20% पर भी आवाज़ नहीं आता है तो इसे आप 30 करेंगे, 40 करेंगे, समझ रहे हो। इसी प्रकार से करते जाएंगे तो 100% मैं बोल रहा हूँ दोस्तों, 30 या 40% पर आपको एकदम क्लियर और लाउड साउंड देखने को मिल जाएगा आपके फ़ोन स्पीकर से, समझ रहे हो। आपको नया स्पीकर डलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना आपको जो है सर्विस सेंटर जाकर अपने मोबाइल के स्पीकर को रिपेयर करवाना पड़ेगा, ये सब करवाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपके फ़ोन का स्पीकर पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, एकदम तेज आवाज़ देने लगेगा। बस याद रखना डायरेक्टली दोस्तों आपको यहाँ पर फुल बूस्ट नहीं करना है, बूस्ट को थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाते जाना है, जितना आपके फ़ोन का स्पीकर सह पा रहा है, समझ रहे हो, उसी हिसाब से आपको करना है, समझ गए। तो ये 3 ट्रिक आपको अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई करना है, आपके फ़ोन का स्पीकर एकदम नए जैसा हो जाएगा, तेज आवाज़ देगा। अब ये जो ऐप है इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे, यहाँ पर वॉल्यूम बूस्टर लिखकर सर्च करेंगे तो ये आपको जो है मिल जाएगा, इसे आपको डाउनलोड करना है। इसे दोस्तों देख लीजिए कितना 50 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है, समझ रहे हो, इतना लोग इसे इस्तेमाल करते हैं, तो आप भी जरूर इसे अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।